नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, मैं अरविंद शर्मा एडवोकेट आप सभी का आज की इस वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक रहेगा 45 बोर, जहां पर हम आपको बताएंगे कि भारत में 45 बोर का वेपन लीगल है या इनलीगल है। क्या 45 बोर प्रोहिबिटेड बोर में आता है या नॉन प्रोहिबिटेड बोर में। दोस्तों, इस बारे में मैं आपके सभी डाउट्स क्लियर करूँगा। इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट करके ऑल पर प्रेस कर दें। जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं या जिनके पास गन लाइसेंस है, अच्छे से जानते होंगे कि भारत में भी अब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के अलावा विदेशी तर्ज पर बंदूकें बनाई जा रही हैं, जैसे कि मल्होत्रा सन्स डिफेंस कंपनी की, जो कि एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। यह कंपनी 45 बोर में यह 5 मॉडल लॉन्च कर रही है, जिसमें फ़िलहाल मार्केट में 4 मॉडल अवेलेबल है। और यदि हम इसके मॉडलों की बात करें, बिल्कुल विदेशी तर्ज पर बनाए गए हैं, जिनकी विदेश में कीमत लगभग 10 से 11 लाख रुपए है। हूबहू वैसा ही वेपन आपको इंडिया में यह 4 से 5 लाख रुपए के बीच में प्रोवाइड करा रही है। 2019 की एस्टेब्लिश कंपनी है और यह कानपुर में स्थापित है। भारत में लगभग एक छत्र राज करती हुई इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, जो वही पुराने मॉडलों को घसीट रही थी, जिनके पार्ट्स की बात करें तो हम सभी जिनके पास गन है या जिनके पास वेपन है, वह है इस कंपनी के पार्ट्स के बारे में भली भांति परिचित हैं। परंतु मैं यहाँ मल्होत्रा सन्स डिफेंस कंपनी की बात करूँ, अगर हम इस पे से मार्का हटा दें तो यह एक विदेशी मॉडल ही लगता है। आप यह तस्वीर देख रहे होंगे ऊपर। यह कंपनी ने 1911 मॉडल लॉन्च किए हैं। इसके अंदर कंपनी 5 मॉडल लॉन्च करने जा रही है। इस मॉडल की बात करें तो ये क्लासिक मॉडल जो सबसे मेन मॉडल है इनका, यह गार्डियन मॉडल है। इसकी बैरल की बात करें, यह आप ऊपर तस्वीर में देख रहे होंगे दोस्तों, यह एक 5 इंच की बैरल वाला मॉडल है। इसकी बैरल थोड़ी लंबी है और इसकी कैपेसिटी की बात करें तो 7+1 कैपेसिटी है, यानी 8 राउंड की है। और यदि हम इसकी रेंज की बात करें तो लगभग 50 मीटर प्लस इसकी रेंज है और वज़न इसका 1 किलो के करीब है। दोस्तों, यह मॉडल भारत में फ़िलहाल 4,05,000 रुपये और 28% GST अलग, जिसे लगभग 5-20 के अराउंड यह मॉडल पड़ता है। यह 45 बोर की कैपेसिटी की है। ये 32 बोर और 45 बोर में डिफरेंस आप देख रहे हो कितना मोटा है। 45 बोर भारत में NP की श्रेणी में आता है, जो कि नॉन प्रोहिबिटेड है। अब भारत में आप इसको अपने गन लाइसेंस पर ले सकते हैं और चढ़वा सकते हैं। इसका राउंड लगभग 500-600 के करीब एक राउंड पड़ता है। गार्डियन यह बहुत ही यूनिक और अच्छा दिखने में लगता है। मैंने जब इसको गन शॉप पे देखा था, एक ये मॉडल और एक इसका ही शॉर्ट में मॉडल लॉन्च किया कंपनी ने, जो कि चैम्पियन के नाम से आता है। ये आप उसकी भी तस्वीर देख रहे होंगे। हाथ में लेने के बाद इतना यूनिक वेपन लगता है कि अब हमारा वेपन उसके आगे नकली दिखाई देता है। मन करता है कि अभी एज ए पॉसिबल हो सके तो इसको हम बदल दें, लेकिन जब प्राइस की बात आती है तो कहीं ना कहीं कदम पीछे हो जाते हैं, क्योंकि यह प्राइस 5 लाख से ऊपर का प्राइस पड़ता है। फिर उसके बाद इसकी कार्ट्रिज बहुत महंगी है। अब हम चैम्पियन की बात करते हैं। चैम्पियन एक दूसरा मॉडल है जो कंपनी ने 1911 की रेंज में ही लॉन्च किया है। इसका बैरल छोटा किया है कंपनी ने। यह आप ऊपर तस्वीर में देख रहे हैं। इसकी जो बैरल है 5 इंच की जगह 3 इंच की गई है और यह सेफ्टी फीचर में सबसे बेस्ट है। दोनों की मैगज़ीन, गार्डियन और इसकी मैगज़ीन सेम है, दोनों की एक दूसरे में भी फिट कर सकते हैं आप। कैपेसिटी सेम है। वज़न की बात करें तो यह 150 ग्राम कम है। और यदि हम इसकी क्षमता या रेंज की बात करें तो बैरल छोटा होने की वजह से इसकी रेंज भी कम है। तो दोस्तों, ये तो है MHD 1911 के 2 मॉडल। तीसरे मॉडल की बात करें तो तीसरा मॉडल आता है ब्लैक हॉक पनिशर। आप ये ऊपर तस्वीर देख रहे हैं। यह एक कलर वेरिएंट का मॉडल है, जिसमें आप इसकी ग्रिप्स की कलर बदल सकते हैं और इसमें ब्लैक हॉक का लोगो है, आप देख रहे होंगे। ये भी बहुत यूनिक मॉडल है। इसमें भी कंपनी ने कई तरह के कलर दिए गए हैं और प्राइस की बात करें तो यह 5 लाख प्लस का ही वेपन है। इसी में एक और मॉडल है ब्लैक हॉक कस्टम। तो दोस्तों, इस तरह से MHD ने 4 वेपन लॉन्च किए हैं। चारों वेपन में से अभी फ़िलहाल 2 वेपन मार्केट में बुकिंग कराने पर मिल रहे हैं। यदि आप भी
बुकिंग कराना चाहते हैं तो आप भी बुकिंग करा सकते हैं, क्योंकि ये जो वेपन है ये लिमिटेड वेपन बनते हैं और इसके लिए आपको पहले बुकिंग करानी पड़ेगी, तब आपको यह वेपन मिल पाएगा। और इसकी बुकिंग आप अपने आर्मरी शॉप से भी करवा सकते हैं या डायरेक्ट इनकी वेबसाइट पर भी जाके करवा सकते हैं। उसके लिए आपके पास आधार कार्ड और गन लाइसेंस होना बहुत ज़रूरी है। बिना गन लाइसेंस के आप यह बुक नहीं करवा सकते। अब कई बार लोगों के मन में ये आता है, सर हमारे पास 32 बोर है या हमारे पास 315 बोर है या हमारे पास 12 बोर है, तो क्या हम ये ले सकते हैं? तो दोस्तों आप ये नहीं ले सकते। इसका एक प्रोसेस है। इसका यदि आप लेना चाहते हैं या कई व्यूवर्स चाहते हैं कि हम इसे ख़रीदें अपने वेपन को बेचकर, तो उसके लिए दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें। मैं जल्द से जल्द आपको वीडियो अपलोड करके बताऊंगा कि किस तरीके से बड़ी आसानी से आप अपने वेपन का बोर बदल सकते हैं या अपने वेपन का जो बोर आपके पास अवेलेबल है, फिर चाहे वो 315 बोर हो, 12 बोर हो या 32 बोर हो, आप उसको बदलकर यह 45 बोर का वेपन ले सकते हैं यदि आपकी पॉकेट अलाउ करती है। तो इसके वीडियो को देखने के लिए आप कमेंट बॉक्स में मुझे रिप्लाई करें। मैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड करूंगा। तो दोस्तों ये वो बोर है 45 बोर जो कि इंडिया में एनपी की श्रेणी में आता है, यानी कि नॉन प्रोहिबिटेड है। इसे आप अपने लाइसेंस पर या नए लाइसेंस बनवा रहे हैं तो आप इसे ख़रीद सकते हैं। यह जो वेपन है, सच कह रहा हूँ दोस्तों, बहुत ही स्मूथ है। मैं कहता हूँ स्मिथ एंड सन्स की तरह एक स्मूथ वेपन है। जिस तरीके से उनका रिवॉल्वर स्मूथ है, उससे भी स्मूथ ये वेपन है। चैम्पियन मॉडल मुझे सबसे बेस्ट मॉडल लगा। तो आप भी मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको इन चारों में से कौन सा मॉडल बेस्ट लगा। धीरे धीरे यह कंपनियां विस्तार करेगी और मैं इन कंपनियों से यही उम्मीद करता हूं या रिक्वेस्ट करता हूं कि वह 32 बोर में भी और नॉर्मल बोर में भी ऐसे मॉडल लॉन्च करे, जिससे कि हमारे जो आम नागरिक हैं जो कि ऑर्डिनेंस का वेपन घसीट कर फंसे पड़े हैं या उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उनके पास मजबूरी है वो वेपन रखना, तो वह भी वेपन बदल सके। क्योंकि कई बार बोर बदलवाना कई स्टेटों में बहुत टिपिकल काम है, कुछ स्टेट में आसानी से बोर चेंज हो जाते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी 45 बोर के बारे में, जहां हमारे व्यूवर्स कई बार हमसे एसएमएस में पूछते थे कि क्या 45 बोर इंडिया में वैध है या वैलिड है, या हमें किसी ने कहा है प्रोहिबिटेड श्रेणी में है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ये इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां लाइसेंस लेकर बना रही है, ये एक वैध है और वैलिड है। इसके लिए आपके लाइसेंस पे वह बोर होना ज़रूरी है जिस बोर का आप वेपन लेना चाहते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी 45 बोर के बारे में स्पष्ट हो गई होगी। आपके सभी डाउट्स इस बारे में क्लियर हो गए होंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है। वीडियो से संबंधित यदि कोई सवाल आपके मन में है तो हमसे पूछ सकते हैं। और वीडियो को दोस्तों यदि आपने अभी तक देखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अन्य टॉपिक पर। धन्यवाद। जय हिंद।